घर पर चलाई गई थी और वह सीधी बाहर निकल गई थी। अंदर एक महिला और उसका मंगेतर जम गए क्योंकि गोली उसकी ओर बढ़ रही थी। आगे जो होगा उसे देखकर चौंक जाओगे। उससे पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी जरूर भेजना। लेकिन उनके बीच उसकी टम्बलर बर्फ के पानी से भरी मेज पर रखी थी और उसे मारने की बजाय गोली सीधे कप से टकराई। यह धातु से टकराई और बेकार जमीन पर गिर गई। उसकी जान बच गई।